नमस्कार, जरा हटके में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे एक 67 साल की ऐसी महिला के बारे में जिसकी पसली टूट गई, लेकिन कैसे टूटी वजह जानेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे। न्यू इंग्लैंड जर्नल ऑफ मेडिसिन में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक 67 साल की ये महिला डॉक्टर के पास जुकाम की शिकायत लेकर गई थी, लेकिन पिछले 2 सप्ताह से खांसी के साथ साथ उनको पेट में दाईं तरफ दर्द भी हो रहा था। डॉक्टर ने उन्हें 5 दिन की दवाई दी, जिससे उनको कोई आराम नहीं मिला। आराम ना मिलने के बाद वह छठे दिन फिर से डॉक्टर के पास पहुंची तो उनके पेट से लेकर पीठ तक गहरे लाल रंग के निशान पड़े हुए थे। आराम ना मिलने के बाद वह छठे दिन फिर से डॉक्टर के पास पहुंची तो उनके पेट से लेकर पीठ तक गहरे लाल रंग का निशान पड़ा हुआ था। उनकी हालत पहले से और खराब हो गई थी। निशान को देखकर तो ये साफ हो गया था कि उन्हें कोई और भी परेशानी है। इसके बाद जांच कराई तो सामने आया कि उनकी नवी पसली टूट गई है और बाकियों को भी कुछ नुकसान पहुंचा है। इसके बाद महिला के कुछ और टेस्ट कराए गए, जिसमें सामने आया कि महिला को काफी समय से काली खांसी की शिकायत थी। एक दिन उनको इतनी तेज खांसी आई कि उनकी पसलियां ही टूट गई। हालांकि उन्होंने करीब 6 वर्ष पहले खांसी का टीका लगवाया था, लेकिन फिर भी वह इससे पीड़ित हो गई। दरअसल काली या कुकर खांसी में अक्सर इतनी तेज खांसी आती है कि मरीज की पसलियों को भी नुकसान पहुंच सकता है। फिलहाल महिला का इलाज चल रहा है।